अस्सलाम वालेकुम। फर्स्ट ईयर केमिस्ट्री में एमसीक्यूज पढ़ाने का सिलसिला जारी है। सवाल आज का ये है, इट हैज़ लीनियर स्ट्रक्चर। इसमें से वो कौन सा मॉलिक्यूल है जिसका स्ट्रक्चर लीनियर होता है? मीथेन, अमोनिया NH3, C2H2 यानी कि इथाइन, या फिर BF3। तो आपको पता है कि मीथेन टेट्राहीड्रल, ट्राइगोनल, पिरामिडल और ये भी ट्राइगोनल प्लेन होता है BF3। इनमें से सिर्फ एक ही मॉलिक्यूल है C2H2 इथाइन, विच हैज़ गॉट अ लीनियर स्ट्रक्चर। अल्लाह हाफिज़।